ये आदमी एक वीडियो देख रहा होता है जिसमें दिखाया जाता है अगर हम गाजर और पेप्सी को एक ही बर्तन में डालकर 24 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देते हैं तो वो गाजर बिल्कुल रबड़ की तरह हो जाएगी। लेकिन इस आदमी को वीडियो पर जरा भी यकीन नहीं होता, तो ये भी मार्केट से गाजर ले आता है और इसको चाकू की मदद से अच्छे से छील लेता है। इसके बाद छिलके साइड हटाकर एक पेप्सी ले आता है और साथ ही एक बर्तन भी ले आता है और उसमें गाजर को कुछ इस प्रकार रख लेता है और ऊपर से इसमें पेप्सी को डाल देता है। इसके बाद इसको फॉइल पेपर की मदद से अच्छे से कवर कर देता है और 24 घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देता है। लेकिन क्या ये गाजर रबड़ बनेगी या फिर नहीं? लेकिन वो देखने से पहले अगर आपके सामने दो चीज रखी जाए, एक तरफ आपके प्यारे से घर का पानी और दूसरी तरफ दुकान का बोतल वाला पानी, तो आप किसको पसंद करोगे? मेरी तरह अपने प्यारे से घर के पानी को पसंद करने वाले इस वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करें। लास्ट में आप लोग देख सकते हो ये गाजर तो सच में